गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई एम योर असिस्टेंट टीचर। टुडे वी विल रीड चैप्टर 5, डोमेन्स ऑफ द अर्थ। ओके, इंट्रोडक्शन। यू ऑलरेडी नो द अर्थ इज द ओनली प्लैनेट वेयर लाइफ एग्जिस्ट बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ एयर, वाटर एंड लैंड। ओके, नाउ डोमेन्स ऑफ द अर्थ मीन्स कि अर्थ के ऊपर क्या क्या क्षेत्र हैं, जैसे कि वी विल लर्न अबाउट देम। ओके, दीज थ्री कॉन्स्टिट्यूएंट्स कंपोज द थ्री रिलेम्स और डोमेन्स कॉल्ड। दीज थ्री कंपोनेंट्स आर लिथोस्फेयर, हाइड्रोस्फेयर एंड atmosphere. Lithosphere belongs to land and atmosphere belongs to air and hydrosphere belongs to water. Okay, fine. So first is in lithosphere, our first domain is lithosphere. Lithosphere is in Greek means rock, means इसका अर्थ होता है rock. Okay, तो lithosphere is the hard solid layer of the earth. The topmost layer of the earth is called lithosphere. It is made up of two layers, seal and सीमा। द सील इज इन सील इज द अपर लेयर बट एट इन दिस इज रिच इन सिलिका एंड एल्यूमिनियम एंड द लोअर लेयर कॉल्ड सीमा विच इज रिच इन सिलिका एंड मैग्नीशियम। ओके, नाउ द अर्थ इज मेड अप ऑफ 29% ऑफ लैंड। यू ऑल नो अबाउट दिस एंड वाइल द रिमेनिंग पार्ट जो अर्थ का है वो 71% ऑफ वाटर है। ओके, द लार्ज लैंड मासेस आर कॉल्ड कॉन्टिनेंट्स वाइल द लार्ज वाटर बॉडीज आर कॉल्ड ओशियंस। मीन जो बड़े बड़े स्रोत हैं पानी के उनको हम क्या कहते हैं, ओशियंस कहते हैं, और जो लार्ज मासेस जो क्षेत्र हैं बड़े बड़े भूमि वाले उन्हें हम कहते हैं लैंड। ओके, नाउ कॉन्टिनेंट्स ऑफ द वर्ल्ड, देर आर 7 कॉन्टिनेंट्स, नेमली आपके 7 वर्ल्ड के 7 कॉन्टिनेंट्स हैं जिनको हम इस चैप्टर में रीड करेंगे। ओके, द फर्स्ट इज एशिया। एशिया इज द लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट इन द वर्ल्ड। इट इज ऑलमोस्ट कवर द 1/3 part ऑफ द अर्थ टोटल लैंड एरिया। ओके, इट इज सराउंडेड बाय 3 oceans, पैसिफिक ओशियन, नॉर्थ आर्कटिक ओशियन एंड माउंट एंड द हाइएस्ट माउंटेन एवरेस्ट पीक इज द हाइएस्ट माउंटेन द माउंट एवरेस्ट इज इट लोकेटेड हियर। ओके, एंड द डीपेस्ट लेक द डेड सी इज ऑल्सो सिचुएटेड हियर। फाइन, एंड द फैक्ट इज डेट कि मैनी सिविलाइजेशन ऑल्सो फ्लोरिश इन दिस पार्ट। The second continent is Africa. Africa is the second largest continent of the world. It extends from 31 degree to north to 35 degree south latitudes and from 18 degree up to 52 degree east. It is surrounded by the Indian Ocean, Antarctic Ocean. Okay, and the largest desert, which is the Sahara Desert, is also located here. Okay, the Mount Kilimanjaro is the highest peak of this field in located here. Now, North America. North America is the third largest continent of the world. It is also surrounded by 3 oceans, Arctic Ocean, Pacific Ocean and Atlantic Oceans. The largest freshwater lake, the Lake Superior, is also situated here. Now, the prairies which are the hub grasslands are also located here. Now, we will learn about Antarctica. Antarctica is the first largest continent of the world. It is covered with the thick snow throughout the day. That's why we call it a white Iceland or white continent also, because it is covered with snow throughout the year. It is surrounded by the Pacific Ocean, the Atlantic Ocean and the Indian Ocean. Okay, and here is our research scientific research center is also situated here. These are Maitri, Bharati and Dakshin Gangotri. Okay, that's why we also call this continent the continent of science. Now is 6 is Europe. Europe is the 6th largest continent of the world. Mount Elbrus is the highest point in the this continent. Okay, the Alps are important mountain chain which are present here. The longest river Volga flowing through this continent. Okay, now 7th is Australia. The Australia is the smallest continent. It is also called a Iceland or a country because it is surrounded by water bodies like Indian Ocean. The world's largest coral reef, the Great Barrier Reef, is located in Australia. Okay, now we will learn second domain of the earth is hydrosphere. I told you that hydrosphere is belongs to your earth. The part of the earth is covered with water is called hydrosphere. It consists of ocean, seas, river bodies like lake, rivers, seas and water vapor, etc. Okay, now we will learn in hydrosphere domains
in about oceans. Okay, there are five oceans we will learn. The ocean is the largest part of our largest water bodies of earth. Okay, it covers 90% water bodies. Okay, now we will learn first the Pacific Ocean. The Pacific Ocean is the largest and the deepest ocean in the world. It is circular in shape. Okay, now nearly 3/4 of the earth's active volcanoes are also found here. Volcano samajhte na, ज्वालामुखी जो है वो भी यहाँ present पाए जाते हैं. और 25,000 islands are also located here. Now second is Atlantic Ocean. It is A-shaped ocean and it second largest ocean in the world. The largest natural harbor and trading ports also lie its irregular and low coastal lines. It is the busiest ocean from the point of view of traveling and trade. Means यहाँ पे जो कई सारी activities होती हैं water आपकी जो आप समुद्र के अंदर जो भी ocean parts पे जो भी आप activities करते हैं वो सारी यहाँ पे follow की जाती हैं. Now third is Indian Ocean. Indian Ocean is the warmest and the third ocean in the वर्ल्ड. इंडिया इज सिचुएटेड एट द टॉप ऑफ दिस ओशियन. जो इंडिया है इस ओशन के बिल्कुल टॉप पर सिचुएटेड है. द बे ऑफ बंगाल, द रेड सी, द पर्शियन गल्फ एंड अरेबियन सी आर लिंक टू दिस ओशियन. इस ओशन से सारी चीजें भी जुड़ती हैं. नाउ आर्टिक ओशियन. आर्टिक ओशियन दिस इज द स्मॉलेस्ट ओशियन ऑफ द वर्ल्ड. इट इज सराउंडेड, इट इज सिचुएटेड इन आर्टिक सर्कल. ओके, इट इज फ्रोजन इन विंटर्स व्हाइल इन समर इन द आइस इट मेल्ट एंड फ्लोट इन द फॉर्म ऑफ आइस बर्ग. मीन्स विंटर में जमे रहता है और समर के अंदर ये क्या होता है, मेल्ट हो जाता है और आइस बर्ग्स के जो आइस बर्ग के टुकड़े हैं उसके रूप में इसमें फ्लो होने लगते हैं. नाउ है साउथर्न ओशियन. साउथर्न ओशियन और द अंटार्कटिक ओशियन सराउंड द कॉन्टिनेंट ऑफ अंटार्कटिका. द पैसिफिक, द अटलांटिक एंड इंडियन ओशियन मर्ज इन टू इट. ये सारे ओशियंस इसमें इंक्लूड हो जाते हैं थोड़े थोड़े. नाउ इम्पोर्टेंस ऑफ ओशियन. अब ओशंस की क्या इंपॉर्टेंस है हमारे लाइफ में. द फर्स्ट इज ओशंस हेल्प टू मेक द क्लाइमेट ऑफ अ प्लेस मॉडरेट. मीन्स न ज़्यादा गर्म न ज़्यादा ठंडा. यहाँ के जो क्लाइमेट है उसको ये मॉडरेट बनाने में हमारी हेल्प करते हैं. दे प्रोवाइड अस विद अ वाइड वेराइटी ऑफ मिनरल सॉल्ट एंड फूड. ये आप सब जानते हैं कि सारे मिनरल ओशंस का वाटर कैसा होता है, सॉल्टी होता है. तो कई सारे जो हमें मिनरल्स हैं, खनिज तत्व हैं, सॉल्ट्स हैं, नमक और सी फूड जैसे कि आप फिश वगैरह जो भी आप एक्वेटिक मरीन लाइफ फीचर्स उनको यूज करते हैं फूड में, ये सब भी हमें कहाँ से प्रोवाइड हो जाते हैं, ओशियन से. दे आर यूज एज ए मीडियम टू ट्रेवल. और ट्रेवल करने का तो आपको पता है कि ट्रेवल कर सकते हैं, तो हमारे जो ट्रांसपोर्ट होते हैं ओशियन के थ्रू भी हो जाता है. दे आर यूज फॉर रिक्रिएशन एंड वाटर स्पोर्ट्स एंड ऑल्सो टूरिस्ट अट्रैक्शन. यहाँ पे आप बोटिंग कर सकते हो तो टूरिस्ट अट्रैक्शन का पार्ट भी क्लियर हो जाता है. नाउ ओशियन वाटर इज अ सोर्स ऑफ एनर्जी. ओशियंस आर अ होम टू मेनी एक्वेटिक एनिमल्स एंड प्लांट्स. यू नो इट अबाउट इट वेरी वेल कि ओशियंस जो है एक्वेटिक प्लांट्स के बहुत अच्छे निवास क्षेत्र हैं या उनमें वो रहते हैं अच्छे से. एटमोस्फियर. नाउ द थर्ड डोमेन इज एटमोस्फियर. द थिन ब्लैंकेट ऑफ एयर डेट सराउंड द अर्थ इज कॉल्ड एटमोस्फियर. मीन जो अर्थ जो आपकी चारों तरफ से हवा ने आपको एक आवरण को घिरा हुआ है उसको हम क्या कहते हैं, एटमोस्फेयर. यू हैव लर्न अबाउट दिस इन योर प्रीवियस क्लासेस ऑल्सो. ओके, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, न्यूरल ऑर्गन, मेनी गैसेज आर प्रेजेंट इन दिस डोमेन. ओके, द ऑक्सीजन, नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन. नाइट्रोजन मेक्स अप अराउंड 78% ऑफ द टोटल एटमोस्फेयर. वाइल ऑक्सीजन मेक्स 21% ऑफ दिस एरिया. द रिमेनिंग 1% इज अदर गैसेज डेट आर कार्बन डाइऑक्साइड, ऑर्गन, नियोन, हाइड्रोजन, मैथेन एक्सेट्रा एंड सम वाटर डस्ट पार्टिकल्स एंड वाटर वेपर आल्सो प्रेजेंट हेयर. द एटमोसफेयर इज इम्पॉर्टेंट इन मेनी वेज. अब एटमोसफेयर क्यों इम्पॉर्टेंट है, कई कई तरीकों से हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है. तो वो कौन कौन से हैं कि फर्स्ट आप सब जानते हैं कि इट प्रोटेक्ट अस फ्रॉम अल्ट्रावायलेट किरणें रेज. जो अल्ट्रावायलेट किरणें होती हैं वो हमारे स्किन के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होती हैं, तो उनसे भी हमें ये प्रोटेक्ट करता है. सेकेंड, ऑक्सीजन जो यहाँ गैस प्रेजेंट होती है वो क्या होती है, लाइफ सिस्टम के लिए बहुत सपोर्टिंग है, उसी की वजह से पूरा लाइफ डिपेंड करता है. नाउ द कार्बन डाइऑक्साइड. जो कार्बन डाइऑक्साइड है आपको पता है प्लांट्स को फूड मेकिंग में हेल्प करती है. नाउ वाटर वेपर इन डस्ट पार्टिकल्स आर इम्पोर्टेंट फॉर द फॉर्मेशन ऑफ क्लाउड एंड ऑक्यूरेंस ऑफ रेन. बारिश के होने के लिए और बादलों के फॉर्मेशन के लिए भी वाटर वेपर डस्ट पार्टिकल्स क्या है, इंपॉर्टेंट थिंग्स है. द स्ट्रक्चर ऑफ एटमोसफेयर. अब स्ट्रक्चर क्या है एटमोसफेयर का, कैसे बना है, तो इसमें फाइव लेयर्स को आपको इंक्लूड किया गया है. फाइव लेयर्स को इंक्लूड किया गया, वो कौन कौन सी है. फर्स्ट इज ट्रोपोस्फेयर, सेकेंड इज स्ट्रेटोस्फेयर, मीजोस्फेयर, थर्मोस्फेयर एंड एक्सोस्फेयर. नाउ फर्स्ट इज ट्रोपोस्फेयर.
ट्रोपोस्फियर क्या है? द लोएस्ट लेयर ऑफ द एटमोस्फियर जो एंड वाटर वेपर एंड डस्ट. इसकी स्पेशल क्या है स्पेशलाइजेशन कि जो वाटर वेपर है और डस्ट पार्टिकल्स सिर्फ इसी लेयर में आपके आपको अवेलेबल होते हैं, इसी लेयर में आपके मीन्स पाए जाते हैं. नाउ वी विल लर्न अबाउट स्ट्रेटोस्फीयर. स्ट्रेटोस्फीयर कंटेन द ओजोन लेयर विच एब्जॉर्ब द हार्मफुल रेज ऑफ द सन एंड प्रिवेंट देम फ्रॉम एंटरिंग द अर्थ सर्फेस. जो स्ट्रेटोस्फीयर है, जो ओजोन लेयर इसमें पाई जाती है, जो भी अल्ट्रावायलेट रेज है उनको हमारे अर्थ पे आने से प्रोटेक्ट करने के लिए कौन सी लेयर में हेल्प करती है हमारी, वो है स्ट्रेटोस्फीयर. नाउ थर्ड इज मीजोफेयर. मीजोफेयर इट इज द लेयर इन विच मोस्ट ऑफ द मैटर बर्न अप, मीन्स जो उल्काएं होती हैं वो सारे कहाँ पे चलती हैं, मीजोस्फेयर में दिखती हैं. थर्मोस्फीयर, थर्मो का मतलब क्या होता है, हॉट, यानी कि ये क्या है, बहुत ज्यादा हॉट लेयर है. क्यों? बिकॉज ऑफ द मेनी हॉट एंड डेंस गैसेस आर प्रेजेंट हेयर, दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड वेरी इट्स कॉल्ड थर्मोस्फीयर. नाउ द लास्ट इज एक्सोस्फीयर. इट इज द आउटर मोस्ट लेयर ऑफ द अर्थ. बियॉन्ड दिस लेयर द एटमोस्फेयर मर्ज इन टू स्पेस. इसके बाद जो होता है एटमोस्फेयर किसमें मर्ज होता है, आपके स्पेस में यानी कि अंतरिक्ष में. द थर्ड लास्ट इज बायोस्फेयर. बायोस्फेयर एक बहुत छोटा क्षेत्र है जहाँ पे लिथोस्फेयर, हाइड्रोस्फेयर और एटमोस्फेयर सारे आकर एक कंबाइन हो जाते हैं, ठीक है. और जो भी हमारा लाइफ है, जो भी लाइफ क्रिएचर्स है, जो भी हम लाइफ जीते हैं, वो सारी कहाँ पर पाई जाती हैं, इस बायोस्फेयर में ही मिलती हैं. और जो फिजिकल एनवायरनमेंट है, जो फिजिकल एनवायरनमेंट है यानी कि एयर, वाटर, लैंड, ये भी यहाँ पर अवेलेबल होता है. तो जब भी आप इनमें से किसी भी एक चीज़ को डिस्टर्ब करेंगे तो पूरा एनवायरनमेंट भी डिस्टर्ब हो जाएगा. तो वो डिस्टर्ब क्यों होता है, जो कई सारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ हो रही हैं आजकल, जैसे कि फेलिंग ऑफ ट्रीज, पोल्यूशन है, ओवर यूज ऑफ पेस्टिसाइड्स हैं, एक्सेसिव फिशिंग है, इन सब की वजह से भी क्या हो रहा है, बायोलॉजिकल और फिजिकल जो आपका एनवायरनमेंट है वो डिस्टर्ब होने लगा है. तो इसकी वजह से क्या रिजल्ट निकला है, आपके ग्लोबल वार्मिंग की प्रॉब्लम आपके हम सब फेस करने लगे हैं, ठीक है. तो दिस इज कॉज ऑफ कंसर्न एज इट कैन लीड टू मैसिव डिस्ट्रक्शन. थस इट इज इंपॉर्टेंट टू चेक ह्यूमन एक्टिविटीज टू प्रोटेक्ट अवर अर्थ. ओके, तो नाउ दिस इज योर चैप्टर हैज बीन फिनिश्ड.